हेलो गीता, तुम कैसी हो? हेलो रोजी, मैं तो बहुत अच्छी हूँ। और तुम बताओ, तुम कैसी हो? गीता मैं भी ठीक हूँ। गीता वो देखो पेड़ पर बया चिड़िया घोंसला बना रही है अपना। अरे हाँ, ये तो बया चिड़िया है। तिनके लाकर अपना घोंसला बनाती है ये तो। गीता, क्या तुम्हें बया चिड़िया के ऊपर कोई कविता आती है? हाँ हाँ, सुनो। बया हमारी चिड़िया रानी, तिनके लाकर महल बनाती, ऊंची डाली पर लटकाती, खेतों से फिर दाना लाती, नदियों से भर लाती पानी। चलो तुम भी मेरे साथ गुनगुनाओ। बया हमारी चिड़िया रानी, तिनके लाकर महल बनाती, ऊंची डाली पर लटकाती, खेतों से फिर दाना लाती, नदियों से भर लाती पानी। तुझको दूर न जाने देंगे, दानों से आंगन भर देंगे, और हौज में भर देंगे हम मीठा मीठा ठंडा पानी। तुझको दूर न जाने देंगे, दानों से आंगन भर देंगे, और हौज में भर देंगे हम मीठा मीठा ठंडा पानी। अरे वाह रोजी, तुमने तो बहुत अच्छा गाया। तुम्हें पता है ये कविता किसने लिखी है? नहीं गीता, मुझे नहीं पता ये कविता किसने लिखी है, तुम ही बताओ। ये कविता महादेवी वर्मा जी ने लिखी है। अच्छा, ये कविता तो बहुत ही प्यारी है। बया हमारी चिड़िया रानी। बाय रोजी, फिर मिलेंगे। बाय गीता। अब आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है ये कविता आपको कैसी लगी। बाय, अगली वीडियो के साथ फिर मिलेंगे।